और जोर से लात मारो, ये पत्थर ऐसे नहीं निकलेगा। अरे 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 रुक जाओ, वो वैसे नहीं निकलेगा। ये पकड़ो लोहे ही रॉड, इससे ये पत्थर निकल जाएगा। अरे जल्दी जल्दी हाथ चलाओ, कहीं मालकिन न देख ले। दम लगा कर हईशा। अरे अरे पागलों, तुम लोग ये क्या कर रहे हो? ऐसे तो मेरी जेसीबी खराब हो जाएगी। अरे मालकिन, इस जेसीबी में ये पत्थर फंस गया है, तो ये मजदूर इस पत्थर को इस जेसीबी से निकाल रहे हैं। मैनेजर, इस पत्थर को पूरे इलाके में मेरे अलावा कोई नहीं निकाल पाएगा, और अगर ये पत्थर इसमें फंसा रहा तो यहाँ पर खड़े सब लोगों पर खतरा है। तुम लोग दूर हो जाओ, मैं इसे निकालने जा रही हूँ। अरे मैडम जी, आप इसे नहीं निकाल पाओगी। अगर आपने इसे निकाल दिया तो ये लोग आपकी बहादुरी के लिए जरूर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। मैनेजर, तुम बस देखते जाओ, तुमको पता लग जाएगा अभी। 弯弯斗姿，然后猛下大地。